सीआरपीएफ एसएम वाले भाइयों के लिए मैं आज एक और वीडियो लेके आया हूँ जिसमें ए टू जेड जानकारी मिलेगी। और इसके अलावा किसी वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, क्योंकि इसमें हर वो चीज़ है जो हर बच्चे की डाउट है। तो आज आपको मैं बताऊंगा कि फर्स्ट सेकंड थर्ड लिस्ट वाले बच्चे कितने सेफ़ है या नहीं है। क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं खुद टाइपिंग करके आया हूँ, तो मेरे को पता है कितने बंदे आए थे कितने नहीं आए। तो अगर मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो बिल्कुल आप लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे मेरे को मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए फिर रोज़ अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगा, ताकि आपको ये पता चले कि हकीकत एक्चुअल में हकीकत चीज़ क्या है। यूट्यूब पे बहुत फेक वीडियो बना रहे बच्चे कि दो दो गुणे बंदे पास हो रहे हैं, टाइपिंग में 3000 पास हो रहे हैं। कुछ भी नहीं हो रहा। अभी देखना, दूध का दूध पानी का पानी। अभी प्रूफ के साथ बताऊँगा आपको मैं, बिल्कुल ध्यान से सुनना, पूरा वीडियो ज़रूर देखना। देखिए, फर्स्ट लिस्ट और सेकंड लिस्ट से 1,40,000 बंदे पास हुए हैं। और जब मेरी टाइपिंग थी तो वहाँ पे ओनली 35% बंदे उपस्थित थे। तो मैं आपको 40% बंदे उपस्थित होके वो लेके चलो कि 40% बंदे उपस्थित थे। देखिए, 1,40,000 का जब 40% निकालते हैं तो 56,000 होते हैं। और 56,000 में ओनली आप ये मान के चलो कि 2% मान लो तो 1120 पोस्ट होती है। तो आप 2% छोड़ के 2.5% मान लो। अगर 56,000 का 2.5% निकालोगे तो 1400 पोस्ट होती है। और अपनी पोस्ट कितनी है? 1414। अब रही बात वो फर्स्ट और सेकंड लिस्ट वाले, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट और सेकंड लिस्ट वाले बच्चे सीरियस होते हैं, इसलिए वो ज़्यादा टाइपिंग कर पाते हैं। अब 30 लिस्ट वाले सुनो ध्यान से। 8,000 बंदे बुलाए, 8,000 में से मात्र 30% बंदे जाएंगे, तो 2400 बंदे, आप 2500 बंदे मान के चलो या फिर 2400 मान लो। अगर 2400 का ओनली 1% बंदा पास होगा टाइपिंग, वो भी हो जाए तो रियर केस में ओनली 24 बंदे पास होंगे। तो 1424 पोस्ट भरी है मेरे अकॉर्डिंग, और ये डाटा बिल्कुल जहाँ तक है वहाँ तक सही है। 1424 बंदे उपस्थित होंगे फाइनल मेरिट तक। तो आप उसमें से बिल्कुल बिंदास रहिए। जनरल वाले भाई स्पेशल ध्यान रखना, आपको ये डाउट रहे कि हम सेफ़ है या नहीं है, तो बिल्कुल आप लोग सेफ़ हैं, क्योंकि हर वैकेंसी में कम से कम 10% बंदे उपस्थित नहीं जाते, फाइनल मेरिट के लिए अनुपस्थित रहते हैं। तो आप बिल्कुल सेफ़ हो। 1424 बंदे मेरे अकॉर्डिंग हो रहे हैं। अगर बंदे नहीं जाएंगे तो अब दूसरी लिस्ट आएगी, वेटिंग लिस्ट आएगी। नो टेंशन रहिए, आप सभी का सिलेक्शन होगा, बिल्कुल बेफिक्र रहिए, नो टेंशन रहिए आप बिल्कुल।